बहुत खर्राटे लेते थे, बहुत मुश्किल होती थी, रात भर सो नहीं पाती थी ठीक से। तो इसका क्या सॉल्यूशन है, आपने क्या करना है, देसी घी ऐसे ड्रॉपर में डाला और नोज के अंदर सोने से पहले डाल दिया। खर्राटे भी बंद, स्किन भी अच्छी होती है और बहुत अच्छी नींद आती है। अच्छा। Ano yun ito?